अस्सलामुअलैकुम जी। आज का व्लॉग शुरू करते हैं। खाना खाने लगे। बिस्कुट दिया है और ये फुल बच्चों की तरह मस्त हो गए हैं बिस्कुट खाने में। वो गिरा दिया, नई चीज़ नहीं है, बता बिस्कुट से ही गुजारा करना पड़ेगा। आप दोबारा पकड़ लो। ये जनाब बिस्कुट खा रहा है। मैं भी अब नाश्ता करता हूँ और इंशाल्लाह आपको अपनी आगे की रूटीन दिखाता हूँ। अब मैं दफ्तर के लिए जाने लगा हूँ। इससे पहले आपको अपने पौधे चेक करवाते हैं। ओए हो हो। इसके ऊपर भी छोटी छोटी भिंडी जो है ना वो लगना शुरू हो गई है और इसके ऊपर भी, इन सब के ऊपर भिंडियाँ लगना शुरू हो गई हैं छोटी छोटी। ये गुलाब का है, इसके ऊपर फूल नहीं लगा मगर ये मोती का एक फूल लगा हुआ है। और ये जनाब ये जो भिंडियाँ ये बड़ी हो गई है। ये दिनों के अंदर ये लेडी फिंगर जो है ना बड़ी हुई है। और ये बाकी तो हम दफ्तर जाके लबने हैं। ऑफिस आने के बाद बैग बुग रखने के बाद एक अंडा उंडा कोई नहीं दिया इन्होंने। नहीं, अंडा उंडा कोई नहीं दिया। सही हो गया। दोपहर हो गई थी, खाना लेने आ गया था दुकान पे मैं। वो भी दाल चावल लगा रहा था और मैं याद आ गया कि मैं जनाब वीडियो भी बनाता हूँ। इससे मैंने कैमरा निकाल के वीडियो बनानी शुरू कर दी। फिर चाय पीते हुए भी मैंने वीडियो बना ली क्योंकि मुझे याद आ गया था कि जनाब मैं व्लॉग भी रिकॉर्ड करता हूँ। जनाब दफ्तर तो बंद करने लगे थे। मैं गया इससे पहले मुर्गियों को गिननी है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9 9 पूरी हैं। पिंजरा जो है बंद कर देते हैं अब। हो जा बंद। बंद हो गया। अब ऑफिस वाइंड अप करके घर जाने लगे हैं। इंशाल्लाह आपको रास्ते में दिखाता हूँ सीन। अब जनाब मैं अभी घर आया हूँ और मिट्ठू मिट्ठू आ जा, बाहर निकल जा बेटा। ये मिट्टी मिट्टू। और रास्ते में आते आते मुझे फील हो रहा था जैसे मेरी आँख में जलन हो रही है। ऐनक जो है ये ख़रीद ली। मैं जा रहा हूँ ताहा भाई को दिलाने के लिए। रात हो गई और ये हमारे ताहा भाई हैं। ये जनाब कैमरे से बहुत ज़्यादा डरते हैं। पाजी पाजी दे देखो। अब जिम आ गए हम दोनों। ये अंश भाई जो है जिम लगा रहा है और ये मैं कर रहा हूँ। ऐनक लगा लिया क्योंकि आँखों में है ना जो वायरस हो रहा है मुझे भी। जिम से फारग होकर मैं घर जा ही रहा था कि मुझे अली भाई मिल के मैंने कहा चलो इस शहर का एक चक्कर ही ला आने हैं। तो असी शहर चक्कर लाने वास्ते चले गए जी। मोटरसाइकिल से वेले घूमन फिरन। ये जनाब मैं और अली भाई बाइक से घूम फिर के अभी भी घर आए हुए हैं। और दोनों की मैंने फाइटिंग, दोनों एक ही ना केज में चले गए हैं और आपस में लड़ रहे हैं अब केज के पीछे। मिठू मिठू चल बाहर आ जा मिठू। अब इसे बाहर निकालता हूँ। ये जनाब खुद ही उसके अंदर से निकल कर यहाँ पर बैठ गई है। मिठू मिठू जा अंदर, जा केज में, जा पिंजरे में मिठू। ये वहाँ से निकल के अब खुद ही बाहर निकल गई है। अब इसे अंदर जाना है। अब इसने कैमरे को देख के ना रुक गई है, फ्लैश ऑन किया हुआ है। ये अब अंदर जाके बैठ रही है खुद ही। मिठू शाबाश शाबाश शाबाश, अच्छा बच्चा मेरा, अच्छा बच्चा। ये था आज का छोटा सा व्लॉग। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। अगर तो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करना है यार।